अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे डाउनलोड्स का मिलीनियम मॉडल है। स्मॉल साइज़ का रेफ्रिजरेटर है, कॉपर में से पूरा कॉपर की पाइपिंग है। इसमें लीकेज का मसला आया था, तो लीकेज आपको दिखाते हैं कि कहाँ से है। इसको हमने पहले 100 का प्रेशर दिया तो उसने लीकेज शो नहीं कराई, तो प्रेशर हमने आस्ते से बढ़ाया, 200 पे इसको प्रेशर बढ़ाया। प्रेशर देने के बाद इसके ऊपर रखाना मुकम्मल हमने चेक किया तो कहीं पे इसकी लीकेज नज़र नहीं आई, ना ही नीचे प्लेट में अंदर की साइड नज़र आई। तो इसको हमने बैक साइड से खोला चेक करने के लिए कि फ़ॉल्ट कहाँ पे है। तो एक मैकेनिक चेक कर चुका था, उसने बोला था कि चैम्बर लगेगा, तो उस चैम्बर का खर्चा कस्टमर को बता चुका था, पर कस्टमर उससे मुतमिन नहीं हुआ। तो फिर जब हमारे पास आई तो हमने इसको प्रेशर देकर चेक किया। इसकी बैक साइड की प्लेट खोली तो उसकी फोम में से बुलबुले आए थे। आप देख सकते हैं कि बुलबुले ज़ाहिर हो रहे हैं, लेकिन लीकेज इसमें शो हो रही है। तो इसमें बैक साइड की नीचे की प्लेट थी, यहाँ पे लीकेज है। लीकेज जो आपको दिखाते हैं, मकसद बात का ये कि थोड़ी मेहनत किया करें ताकि मेहनत से काम होता है, कस्टमर का भी खर्चा बचे और आपको भी रोज़ी मिल जाती है। ये काम में मेहनत करें। मेहनत अक्सर मैकेनिक नहीं करते, बस थोड़ा सा चेक करते हैं, प्रेशर करने लग जाए तो फ़ौरन कहते हैं कि जी इसमें चैम्बर लगेगा। ये कॉपर वाली फ्रिज है, ये पाइप अंदर से लीक इसका होता ही नहीं है, लेकिन अब हमारे मैकेनिक का हाल भी ऐसा है कि बस फ़ौरन थोड़ा चेक करते हैं, प्रेशर डाल के जी प्रेशर गिरा तो फ़ौरन चैम्बर लगेगा। अभी हमने फिर इसकी बैक साइड से कटाई करके देखा तो नीचे की प्लेट के जॉइंट है, तो यहाँ से लीक था, तो लीकेज हमें मिल गई, ये चैम्बर बच गया है, कस्टमर भी मुतमिन हो गया और फॉल्ट मिल गया। ये फॉल्ट देखने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। अब इसके जॉइंट लीक थे तो नीचे की प्लेट हमने नहीं लगाती। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद है कुछ को जानने सीखने मिलेगा। हमारे चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।